Hello students, today we start transportation engineering 2, topic covered highway surface drainage unit 6. So let's start unit 6, highway surface drainage. First we see content of this unit. Content of this unit is, first is introduction part. Second, we covered significance of drainage. Third is covered requirements of highway drainage, surface drainage, method of surface drainage, shoulder drainage, median drainage, subsurface drainage, method of subsurface drainage, road construction in waterlogged areas. These topics are covered in this unit. So first we start with the introduction part. So first we know about the highway drainage. Highway drainage is a process of removing and controlling excess surface and subsoil water within the right of way. It includes interception and diversion of water from the road surface and subgrade. Right? We see the significance of drainage. Here see few points. Excess moisture in soil subgrade causes considerable lowering of its stability. Right? यदि हम drainage provide नहीं करेंगे तो क्या होगा? Excess moisture in soil subgrade causes considerable lowering of its stability. Right? Next है increase in moisture causes reduction in strength of many pavement material like stabilized soil and water bound macadam. Right? Next. Sustained contact of water with bitumen pavement cause failure due to stripping of bitumen from aggregates like loosening or detachment of some of the bitumen pavement layer and formation of potholes. Excess water on shoulders and pavement edge cause considerable damage. Right? Next point is in clay soil variation in moisture content causes considerable variation in volume of subgrade. Highway next point है हमारा highway moisture content causes increase in weight and thus increase in stress and simultaneous reduction in strength of soil mass. Erosion of soil from top of unsurface road and slopes of embankments cut and hill road. Hillside is also due to surface water. In cold region, presence of water in the subgrade and a continuous supply of water from the groundwater can cause considerable damage to the pavement due to frost action. Now we see the requirements of highway drainage. Friends, here we see the significance of drainage. You can write with defect of road without drainage. Right? You can see we are facing these defects if we not provide drainage properly. Right? You can also write in this form. Now is the requirements of drainage. Why we requirement of drainage? So first start with the first point. The surface water from the carriageway and shoulders should effectively be drained off without allowing it to percolate to subgrade. Right, students? Basically, highway drainage is based on the carriageway and shoulder slope. So we provide such a way, a carriageway slope, the drain water should not percolate in a subgrade. Right? So we should provide properly carriageway slope. Next is surface water from adjoining land should be prevented from entering the roadways.
जो हमारा रोड है उसके साथ में जो लैंड है उससे हमारा वाटर ड्रेन होके हमारे रोड सरफेस में नहीं आना चाहिए. सो दैट्स व्हाई वी गिवन ए स्लोप ऑफ एम्बैकमेंट सच ए वे, और यू कैन से यू गिवन ए हाइट ऑफ एम्बैकमेंट सच ए वे द वाटर नॉट एंटर फ्रॉम द एडजोइनिंग लैंड. राइट. नेक्स्ट इज साइड ड्रेन शुड हैव सफिशियंट कैपेसिटी एंड लॉन्गिट्यूडनल स्लोप टू कैरी अवे ऑल सरफेस वाटर कलेक्टेड. राइट स्टूडेंट्स, जो हमारा वाटर साइड ड्रेन में आएगा तो साइड ड्रेन का हमें प्रॉपर डिजाइन करना चाहिए. मींस उसका जो स्लोप है उसको प्रॉपर देना चाहिए, लॉन्गिट्यूडनल स्लोप है उसका प्रॉपर रखना चाहिए, और जो उसका डिजाइनिंग क्राइटेरिया है उसका डायमीटर्स आप या लेंथ विड्थ जो भी डिजाइन कर रहे हो उसको प्रॉपर डिजाइन करना चाहिए एज पर कैपेसिटी ऑफ वॉल्यूम ऑफ ड्रेन. ठीक है, जिससे हमारा वो साइड ड्रेन ओवरफ्लो ना करे. नेक्स्ट है फ्लो ऑफ सरफेस वाटर अक्रॉस द रोड एंड शोल्डर एंड ऑल्सो स्लोप शुड नॉट कॉज फॉर्मेशन ऑफ क्रॉस रट्स और इरोजन. स्टूडेंट्स टेक केयर ऑफ ऑल्सो साइड ऑफ लैंड विच एडजॉइनिंग टू द शोल्डर. सो वी प्रोवाइड ए स्लोप सच ए वे ऑफ शोल्डर एंड कैरेज वे द रट्स एंड और इरोजन नॉट बी फॉर्म टू एडजॉइनिंग सोयल टू द रोड. राइट. नेक्स्ट सी द पॉइंट ऑफ रिक्वायरमेंट. सीपेज एंड अदर सोर्स ऑफ अंडरग्राउंड वाटर शुड बी ड्रेन ऑफ बाई द सब सरफेस ड्रेनेज सिस्टम. राइट स्टूडेंट्स, जो हमारा वाटर नीचे प्रोकलेट करेगा सब ग्रेड में और वाटर, या आप लगा लीजिए वाटर टेबल से नीचे हमारा राइज अप करके वाटर हमारा सब ग्रेड पे आएगा, तो उसका भी हमें ड्रेनेज करना जरूरी है. यदि ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा, सब ग्रेड हमारा वीक हो जाएगा और रोड हमारा फेल होने के ज्यादा चांस रहेंगे. ओके, सो यू ऑल्सो टेक केयर सब ग्रेड ड्रेनेज सिस्टम. वी प्रोवाइड सब ग्रेड ड्रेनेज सिस्टम. राइट. नेक्स्ट पॉइंट इज highest level of ground water table should be kept well below the level of subgrade preferably by at least 1.2 meter. students jo bhi hamare water logged area hai, you can say where water table is high near to the ground level, so at that area we designed a road and such a way the water table should be below 1.2 meter to the subgrade level. Right. Next point is in waterlogged areas specially precautions should be taken, specially if detrimental salt are present or if flooding is likely to occur. Right. तो जो हमारा ज्यादा ही वाटर लोड एरिया है जहाँ पे जैसे ज्यादा ट्रेन होती है, ज्यादा ही वाटर टेबल वो है, तो उसमें हमें स्पेशल प्रिकॉशंस की जरूरत होती है. उसमें क्या करते हैं, या तो हम पंपिंग के थ्रू या एनी अदर हेल्प से हम वहाँ पे रोड को डिजाइन करते हैं कि पंपिंग से हम वाटर को ट्रेन कर सके. ओके, सो नाउ वी कम ऑन टॉपिक सरफेस ड्रेनेज. So let's see the points. During rains, part of rainwater flow on surface and part of it percolate through the soil mass as gravitational water until it reaches the groundwater below the water table. Right. Next is removal and diversion of surface water from the roadway and adjoining land is termed as surface drainage. How we define the surface drainage? Removal and diversion of surface water from the roadway, right, and adjoining land. That term is called surface drainage.
एंड नेक्स्ट इज डाइवर्जन एंड रिमूवल ऑफ एक्सेस सोयल वाटर फ्रॉम द सब ग्रेड इज टर्म एज हियर हियर इज ए सम मिस्टेक यू टर्म एज सब सरफेस ड्रेनेज दिस डेफिनेशन फॉर सब सरफेस ड्रेनेज ओके सो स्टूडेंट्स रोड पे हमारा जो पानी फ्लो करेगा वो पानी फ्लो कुछ जो वाटर है हमारा वो फ्लो करेगा सरफेस पे और कुछ फ्लो करेगा ट्रिकलेट हो जाएगा हमारा नीचे सब ग्रेड पे। तो वो जो सब ग्रेड पे जो वाटर हम ड्रेन करेंगे दैट इज द सब सरफेस ड्रेनेज और जो सरफेस से हम वाटर जो ड्रेन करेंगे दैट इज द सरफेस ड्रेनेज राइट। ऑब्वियसली कुछ वो पानी हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स से क्या जाएगा ट्रिकलेट होगा और कुछ ओवरफ्लो करेगा। सो वी डिजाइन बोथ सिस्टम सरफेस ड्रेनेज एंड सब सरफेस ड्रेनेज। नाउ वी स्टार्ट द सरफेस ड्रेनेज मेथड ऑफ सरफेस ड्रेनेज बाय लॉन्गिट्यूडनल साइड ड्रेन। सेकेंड मेथड इज कैच बेसन एंड इनलेट इन अर्बन एरियाज। थर्ड इज प्रोवाइडिंग डैम प्रूफ कोर्स। फोर्थ इज प्रोवाइडिंग प्रॉपर कैम्बर। फिफ्थ वन इज प्रोवाइडिंग सफिशियंट स्लोप टू द साइट्स एंड लास्ट वन इज कीपिंग द लेवल ऑफ ड्रेनेज वे एटलीस्ट 60 सेंटीमीटर अबव द एच एफ एल। एच एफ एल क्या है यहाँ पे हाई फ्लड लेवल। ओके स्टूडेंट्स सो नाउ वी स्टार्ट विद द फर्स्ट मेथड साइड ड्रेन ऑफ रोड इन एम्बैकमेंट। यू कैन सी हेयर हियर दिस वन इज सो द कैम्बर दिस वन इज सो द शोल्डर। सो हेयर वी प्रोवाइड द साइड ड्रेन टू कैरी द सरफेस वाटर। ओके सो वी सी द फ्यू पॉइंट्स अबाउट द साइड ड्रेन। इट इज नेसेसरी टू प्रोवाइड साइड ड्रेन ऑन वन साइड और बोथ साइड व्हेन रोड इज कंस्ट्रक्टेड इन एम्बैकमेंट। डियर आप साइड ड्रेन को वन साइड भी प्रोवाइड कर सकते हो रोड वे और दूसरी साइड भी। ये डिपेंड करेगा कि हम जो कैरेज वे का स्लोप है वो किस साइड में डिस आप कर रहे हो। उससे यदि सेंटर से राइज अप कर रहे हो या वन साइडेड कैरेज वे स्लोप दे रहे हो कैम्बर स्लोप दे रहे हो तो वो उस पर डिपेंड करेगा। तो यू कैन डिजाइन वन साइड और बोथ साइड राइट। नेक्स्ट इज साइड ड्रेन शुड बी एटलीस्ट 2.0 मीटर अवे फ्रॉम बॉटम एज ऑफ एन एम्बैकमेंट राइट। नेक्स्ट वन इज डेप्थ ऑफ साइड ड्रेन इज कैप 1.0 to 1.5 मीटर टू प्रिवेंट द एंट्री ऑफ ड्रेन वाटर इन टू द एम्बैकमेंट। साइड ड्रेन फॉर रोड इन कटिंग दिस इज ऑल्सो न्यू फॉर्म ऑफ साइड ड्रेन। हियर इज अ स्लोप स्लोप ऑफ द ग्राउंड वी प्रोवाइड द साइड ड्रेन इन दिस हेयर एंड हेयर। ओके नाउ वी सी द नेक्स्ट मेथड कैच बेसन एंड इनलेट इन अर्बन। कैच बेसन एंड इनलेट इन अर्बन यू कैन सी हेयर हेयर इज दिस इज द कैच बेसन। इट जस्ट कनेक्ट टू स्ट्रीट लेवल और शोल्डर्स एंड कैच बेसन इज दिस वन कैच टू द ड्रेन वाटर एंड हेयर कनेक्शन ऑफ सीवर। ओके सीवर कनेक्शन इज जस्ट अबव टू द डेप्थ ऑफ द टैंक बिकॉज हेयर इज डेब्रिज सेटलमेंट एंड सम फ्यू फ्लोटिंग मेटेरियल इज फ्लोट ऑन ए वॉटर। सो वी सी द फ्यू पॉइंट्स कैच बेसन इज ए स्ट्रक्चर लाइक ए चैम्बर कंस्ट्रक्टेड ऑन ए सीवर लाइन and water from pavement surface is collected in catch basin and discharged to the sewer line. The catch basin you can say also catch pit is provided with grating to prevent the entry of rubbish into the drainage system. We come with next method inlets. You can say inlets methods. So inlet is a concrete box with grating either
एट द टॉप और द साइड। ठीक है स्टूडेंट्स, जो हमारे इनलेट्स होते हैं, तो इनलेट्स आप क्या है यहाँ टॉप से भी प्रोवाइड कर सकते हो। यू कैन सी सच टाइप ऑफ स्ट्रक्चर्स, ये फुटपाथ है आपका, ये रोड है आपका, यहाँ से हमारा वाटर एंट्री करेगा कर्व विद द ओपनिंग, यहाँ से प्रोफेटेड पार्ट है, ग्रेटिंग की हुई है, ग्रेटिंग से क्या है हमारा जो फ्लोट, जो ज्यादा फ्लोटिंग मटेरियल्स है लाइक ए वुडन वगैरह, ये आपके भारी रह जाएंगे और इससे हमारा वो वाटर ड्रेन होके यहाँ पे हमारा वाटर कलेक्ट हो जाएगा और वो सीवर लाइन से कनेक्ट रहेगा। राइट, दिस इज द इनलेट्स। इनलेट आपका साइड में भी दे सकते हैं और ऊपर भी दे सकते हैं। नाउ वी सी द सेकेंड मेथड, शोल्डर ड्रेनेज। फॉर क्विक ड्रेनेज इट इज नेसेसरी टू इंश्योर दैट शोल्डर सरफेस इज प्रॉपरली स्लोप एंड फ्री फ्रॉम इरेगुलेशन एंड डिप्रेशन। नेक्स्ट पॉइंट सी, इन इम्प्रीवियस टाइप इट इज प्रैक्टिस टू एक्सटेंड द सब बेस कोर्स विद द ड्रेनेज अक्रॉस द शोल्डर अप टू साइड ड्रेन। अल्टरनेटली वी कैन प्रोवाइड काउंट लेयर ऑफ 75 to 100 mm थिक लेड अंडर द शोल्डर एट द बॉटम लेयर ऑफ सब बेस अबाउट 150 mm थिक एक्सटेंडेड अप टू द एज। द पेव शोल्डर शुड बी एट लीस्ट 0.5% स्टीपर देन कैम्बर सब्जेक्ट टू मिनिमम ऑफ 3%। राइट, हियर वी फॉलो फ्यू स्टैंडर्ड्स फॉर सोइल ड्रेनेज, यू रीड देम। नेक्स्ट पॉइंट इज द अनपेव्ड शोल्डर शुड बी फर्दर 0.5% स्टीपर अलोंग द हॉरिजेंटल कर्व। शोल्डर ऑन ए इनर साइड ऑफ द कर्व शुड हैव स्लोप स्टीपर देन दैट ऑफ पेवमेंट। राइट, वी सी द नेक्स्ट पॉइंट, ऑन द आउटर साइड द शोल्डर शुड बी मेड टू ड्रेन अवे फ्रॉम द पेवमेंट, ए लो रेट ऑफ सुपर एलिवेशन आर प्रोवाइडेड। नेक्स्ट पॉइंट वी सी, ऑन द अदर हैंड वेयर हायर रेट ऑफ सुपर एलिवेशन द आउटसाइड शोल्डर आर कैप्ड लेवल और राउंडेड। यू कैन सी दिस केस शोल्डर ड्रेनेज। दिस इज द कैरेज वे सरफेस, पेव शोल्डर, this one is the unpaved shoulder. So paved shoulder slope you can see here is larger as compared to unpaved shoulder, right? ये हमने नीचे PCC provide की है ताकि हमारा जो sub grade कुछ आपका यहाँ पे enter ना करे, या you can say granular sub base. Okay, here water is collected and using the filter. By use a filter ताकि हमारा यहाँ पे जो फ्लोटिंग मटेरियल है वो इंटर ना कर पाए सीवर में। राइट, सो ड्यू टू दिस वी यूज ए फिल्टर। फिल्टर आपका कोई ऐसी नहीं होती, एक ग्रेटिंग टाइप स्ट्रक्चर बना दिया जाता है, ग्रेवल्स फाइन एग्रीगेट्स ऐसे कुछ स्ट्रक्चर बना देंगे, इससे क्या होगा हमारा जो फ्लोट मटेरियल है वो ऊपर ही फ्लोट करेगा और वाटर हमारा नीचे ड्रेन कर जाएगा या कलेक्शन सीवर में चला जाएगा। राइट, नाउ वी सी द सेकेंड मेथड, नेक्स्ट मेथड मेडियन ड्रेनेज। एक्सेप्ट फॉर ए मेडियन लेस देन 5 मीटर वाइड इट इज नॉट डिजायरेबल टू ड्रेन द मेडियन एरिया टुवर्ड्स द पेमेंट सरफेस। यदि हमारा मेडियन क्या है 5 मीटर से लेस है तो उसमें क्या करेंगे, कोई भी ड्रेन प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं रहती है हमारे, यदि वो 5 मीटर से ज्यादा विड्थ का है तो हमें उसमें ड्रेन प्रोवाइड करने की जरूरत रहती है। ठीक है, ड्रेन प्रोवाइड नहीं करेंगे तो डियर स्टूडेंट्स वो क्या है आपकी सरफेस पे रन करेगा वाटर मेडियन का, और वो हमारे जो साइड ड्रेन है या इनलेट है जो भी हमने डिजाइन किए हैं वो आपका क्या होगा उसी उसमें डिजाइन होगा, और साइड ड्रेन है उसी कैपेसिटी पे डिजाइन होगा। राइट, सो हियर वी सी द फ्यू पॉइंट्स, 1.2 to 1.8 मीटर वाइड मेडियन प्रोवाइड विद कर्व एंड ऑलवेज पेव्ड। ओके, नेक्स्ट पॉइंट इज 1.8 to 5 मीटर वाइड मेडियन यूजुअली टर्फ एंड क्राउन
so that surface water could run towards the pavement, may be with or without car, right? Median wider than 5 meter are without any curve at edge. If carriageway slope towards the median, the center drain may be made to the carry. The run off and slope should not be steeper than 6:1. When the median has only earthen surface, it should not be curved. It not be crowned because it can result in soil particles being carried to the pavement surface, making it slippery. Okay. Now we design for subsurface drainage in next slide. So till then you study of surface drainage and their types. So students, once again see important points of this slide. Here we discuss about the surface drainage and there is methods. Also importance of highway drainage, right? And requirements of highway drainage. So students, requirements of study कीजिए मैं आप ठीक है ये क्वेश्चन में पूछा जा सकता है आपको 5 मार्क्स में also significance of drainage study these points if you make a disadvantage of high drainage noted any disadvantage by the if we not provide the high drainage here is the defect created in pavement many types of defect we study in this slide so you can write we learn about surface drainage hamara kya hai jo hamara surface se water ko drain karega right wo subsurface drainage kya hai jo hamara subsurface se water ko drain karega subsurface se water kahan se pahunchega to do the percolation of surface water right Here we see the different type of methods. Method of surface drainage. First है आपका longitudinal side drain और catch basin and inlet in urban areas, providing damp proof course, providing proper camber, providing sufficient slope to the sides. And next is the keeping the level of carriageway at least 60 centimeter above the HFL high flood level. स्टूडेंट्स ये सारे मेथड्स है आप जब भी कभी आप रोड पे मूव करोगे तो सारी चीजें आप कंपेयर करना इससे क्या होता है आपकी जो इमेज है वो माइंड में बनी रहेगी और एट द टाइम ऑफ एग्जाम आप इसको नहीं भूलोगे ठीक है तो ये सारे जो आपके सरफेस ड्रेनेज के सिस्टम है ये आपको रोड पे दिखाई देंगे जैसे आपका हुआ लॉन्गिट्यूडनल साइड ड्रेन हुआ कैच बेसिन भी आप देखोगे ठीक है और प्रॉपर कैम्बर्स हैं वो भी प्रोवाइड प्रॉपर कैम्बर ये आप जनरली देखोगे कि हमारा जो कैरेज वे एक प्रॉपर स्लोप में होता है टू ड्रेन द वाटर तो ये सारी चीजें आप प्रैक्टिकली एनालिसिस कर सकते हो सिविल में रोड पे मूव कर रहे हो तो ये सारी चीजें एनालिसिस करो कहाँ पे हमारा इनलेट प्रोवाइड किया गया है कहाँ पे हमारा लॉन्गिट्यूडनल साइड ड्रेन प्रोवाइड किया गया है उसको हम थोड़ी पार्ट से कंपेयर करेंगे और फिर उसके बारे में फ्यू पॉइंट्स लर्न करेंगे इससे क्या होगा आप एग्जाम पॉइंट में ये एग्जाम टाइम में ये पॉइंट नहीं भूल पाओगे ओके गाइस क्वेश्चन से इसमें से आपका यही आ सकता है कि डिफाइन डिफरेंट टाइप्स ऑफ सरफेस ड्रेनेज मेथड्स यू राइट डाउन इन ब्रीफ आल्सो कम विद सिग्निफिकेंस ऑफ highway drainage or requirements of highway drainage right so learn about these questions till then students bye take care